दोस्तों, कुत्ते के बारे में कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट जिसे शायद ही आपने कभी सुना होगा। बेसेनजी एक अफ्रीकन वर्कलेंस कुत्तों की प्रजाति है। इस नस्ल के कुत्ते भौंक नहीं सकते हैं। यह अलग तरीके से आवाज निकालते हैं जिसे योडल कहा जाता है। फैक्ट नंबर 2, कुत्तों से सावधानी या चेतावनी प्राचीन रोम के एक शहर के घर के दरवाजे पर भी लिखी पाई गई है, जो करीब 2761 साल पहले की है। फैक्ट नंबर 3, खून का ट्रांसफर दुनिया में सबसे पहले दो कुत्तों के बीच 1667 में किया गया था।